हाँ जी। पेड़ होता है ना, पेड़ काटने वाला। पेड़ काटने वाला। हाँ। अच्छा। अच्छा, हाँ हाँ, वो छोटा सा मशीन जो आता है दिनेश, सही बोले। 10 किलो होता है मंडी में। हाँ। तो 10 किलो होता है। छोटा भी मिलता है, 10 किलो का भी मिलता है। मेरे को एक लेना है वो, गांव में, गांव वगैरह में यूज कर सकते हैं।